मेरा नाम धीर महेश्वरी है और मैं अभी कैलोर ऑलिव इंटरनेशनल स्कूल से ग्रेजुएट हुआ हूँ अभी लास्ट वीक मेरे रिजल्ट्स आए थे और मुझे 41 वन आउट ऑफ फोर्टी फाइव मिले आई बी डिप्लोमा प्रोग्राम में मुझे ये रिज़ल्ट लाने में मेरे पेरेंट्स ने बहुत सपोर्ट किया और मेरे टीचर्स ने मेरी बहुत हेल्प की मुझे कुछ भी कुछ भी चीज़ों में प्रॉब्लम होता था तो मेरे टीचर्स हमेशा मेरी हेल्प करने के लिए तैयार रहते थे और मुझे ये पूरे आईबी प्रोग्राम से પૂરી દુનિયા કે બારે જાણને કો ઓર એક હાયર એજ્યુકેશન મિલા મુજે મારું નામ મેધાવી પ્રજાપતિ છે અને હું કેલોરેક્સ ઓલિવ ઇન્ટરનેશનલ સ્કૂલની હમણાં પાસઆઉટ થયેલી એક સ્ટુડન્ટ છું મારા આઈબીડીપીમાં ફોર્ટી વન પોઈન્ટ્સ આવ્યા છે અને મને હું એવું કહેવા માગીશ કે આ સ્કોર ખાલી મારો નથી મારા પેરેન્ટ્સ જે મારી સાથે રહ્યા છે અને મારી સ્કૂલે મારા ટીચર્સે જે મને કોન્સ્ટન્ટલી સપોર્ટ કર્યું છે બિકોઝ આઈબી એવો પ્રોગ્રામ છે જેમાં ખાલી સબ્જેક્ટ્સ નથી ભણાવવામાં આવતા એમાં તમારું એઝ અ પર્સન બહુ જ ડેવલપમેન્ટ થવામાં આવે છે કમ્યુનિટીને સર્વ કરવામાં આવે છે અને બીજી બહુ જ ક્રિએટિવ એક્ટિવિટીઝ કરવામાં આવે છે વિચ હેલ્પ્સ મી જે મને બહુ જ એઝ અ પર્સન ડેવલપ કરવામાં હેલ્પ કર્યું છે અને अब टीचर्स वगैरह हमारी स्कूल ना सपोर्ट वगैरह अब पॉसिबल नू तो थैंक यू टू कॉइस एंड माई पेरेंट्स एंड ऑल द टीचर्स मेरा नाम संभव मालू है मैं कैरलिक सॉलिव इंटरनेशनल स्कूल का स्टूडेंट हूं और मैं इस स्कूल में और आईबी बोर्ड में बचपन से फर्स्ट स्टैंडर्ड से रहा हूं और आईबी ने मेरे को बहुत ही सारी चीज़ें सीखने में मदद की है आईबी एक ऐसा कोर्स है जो बहुत ही रिगरस है बहुत पढ़ाई करनी पड़ती है बहुत फोकस चाहिए होता है और पढ़ाई के अलावा भी आई ने मेरे को डेवलप करने में बहुत हेल्प किया जिसकी वजह से मैं मेरे इलेवन टवेल्थ में तीन रिसर्च पेपर लिख पाया मैं पेटेंट कर पाया और इस सब का काफ़ी सारा हार्डवर्क इसमें हार्डवर्क तो बहुत रिक्वायर्ड होता ही है पर आई ने मेरा परस्पेक्टिव भी बहुत बढ़ा दिया था जिसके वजह से ये सब करना ज़्यादा ईजी हो पाया था मेरे लिए आसानी है एंड मैं कॉइस में एक स्टूडेंट हूँ एंड अब रिसेंटली हमारे बारहवीं के रिजल्ट्स आए हैं जिसमें मुझे 43 थ्री ऑन फोटी आए हैं आई बी एक बोर्ड है इंटरनेशनल और जिसके एग्ज़ाम्स होते हैं मे में एंड रिसेंटली लास्ट वीक हमारे रिजल्ट्स आए हैं एंड ये एक डिप्लोमा प्रोग्राम होता है जिसको बारहवीं के इक्विवेलेंट समझ सकते हैं